हेलो गाइस, तो आप सभी का स्वागत है हमारे दूसरे व्लॉग में। और आप सभी को सीमेंट के कट्टे भर भर के शुक्रिया। आप सभी ने पहले वाले व्लॉग को इतना प्यार दिया। मैं आशा करता हूँ कि आप सभी इस व्लॉग को भी इतना ही प्यार देंगे। तो हम इस व्लॉग को यही खत्म करते हैं गाइस। दिल से धन्यवाद इतना प्यार देने के लिए। और व्लॉग नंबर 3 के लिए कमेंट करें, उसमें हम थोड़ा बड़ा बनाएंगे। और कुछ बोल दूं ना, ये इतना ही सिखाया गाइस आज के लिए। फॉलो करें।